बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमारा इंग्लिश का 7th का जो फर्स्ट लेक्चर है बेटे वो है होम एंड लव। जी बेटे, मेक श्योर कि आप रोज़ का लेक्चर गौर से लेंगे, सुनेंगे और फिर आप डेली बेसिस पे जो डायरी आपके क्लास टीचर आपको देते हैं उसको आप डेली बेसिस पे प्रिपेयर करेंगे। बेटे हमने आप यही समझें कि हम क्लासरूम में बैठे हुए पढ़ रहे हैं, ठीक है। और जिस तरह क्लासरूम में आपको डेली बेसिस पे डायरी दी जाती है, आपको डेली बेसिस पे वही डायरी हम घर बैठ के देंगे ताकि आप लोग जो हो थोड़ा थोड़ा काम करते रहें और जो मार्च में इंशाल्लाह या जब भी आपकी ये फाइनल एग्ज़ाम्स होते हैं तो फिर आपके लिए कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर आपने ये काम जो है वो पेंडिंग छोड़ दिया तो बेटे आप लोगों के लिए बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी फाइनल एग्ज़ाम्स के लिए। लिहाजा थोड़ा थोड़ा जो हम पढ़ा रहे हैं उसको डेली बेसिस पे लर्न करते जाएं ताकि आपके लिए बाद में कोई मसला ना हो। दूसरी बात ये कि जो आपको होमवर्क दिया जाएगा बाद में वो भी इन्हीं लेक्चर्स की बेस पे होगा और उसके 50% वेटेज आपके फाइनल एग्ज़ाम्स में होगी। ये गवर्नमेंट भी अनाउंस कर चुकी है और ये लेक्चर्स जो LMS पे दिए जा रहे हैं ये दोबारा नहीं दिए जाएंगे। जिस तरह हमने फर्स्ट टर्म के पहले दिए थे ये वाले लेक्चर्स दोबारा रिपीट नहीं होंगे। लिहाजा कोशिश करें कि आप रोज़ का लेक्चर जो है वो लें और कोई भी लेक्चर मिस ना करें। जी बेटे, होम एंड लव। दिस पोएम इज रिटन बाय रॉबर्ट विलियम सर्विस। Home and love are the two words. Home and love. These are very small words consisting of only 4 letters. Home consists of H, O, M, E. These are the 4 letters. Love again consists of 4 letters. L, O, V, E, love. But according to the poet, these two words have very deep meanings. In this poem, actually he has described the importance of these two very small but deep words that are the home and love. जी बेटे, first of all I have described the title of the poem to you. Next, we are going towards our words to know. Divine, heavenly, connected with God or coming from God or caused by God. आप इस पे heavenly कर सकते हैं, ठीक है। एक लिख लें connected with God, coming from God और caused by God. heavenly चीज़ जो खुदा से जुड़ी हुई है, ठीक है, उसको आप कहेंगे। ग्रेशियस, नरम दिल, शफीक, ठीक है। इसको आप लग्जूरियस एंड एलिगेंट कर लें, काइंड एक कर लें या कर्टियस कर लें, ठीक है बेटे। हैंड एंड ग्लव, इन क्लोज कोऑपरेशन, ये बेटे एक फ्रेज है जो यूज़ हुआ है यहाँ पे। हैंड एंड ग्लव दो ऐसी चीज़ों का कनेक्शन कि जो सेपरेट नहीं एग्जिस्ट कर सकती, दोनों इकट्ठी ही रहती हैं। जैसे हैंड एंड ग्लव, हाथ और दस्ताना है, हाथ के बगैर दस्ताना नहीं हो सकता और दस्ताने के बगैर हाथ नहीं, तो ये दोनों चीज़ें इकट्ठी एग्जिस्ट करती हैं। हैंड एंड ग्लव इन क्लोज कोऑपरेशन, ये होम एंड लव के लिए यूज़ किया गया है कि होम एंड लव जो है वो अगर एग्जिस्ट करेंगे तो दोनों इकट्ठे करेंगे। अकेले सेपरेट अगर ये दोनों चीज़ें हो जाती हैं तो ये अपने मीनिंग्स जो है ना वो खो देती हैं। अनटू, ये बेटा ओल्ड फैशन वर्ड है, ये ओल्ड इंग्लिश के में यूज़ होता था अनटू, जो कि अब मॉडर्न इंग्लिश में टू के साथ रिप्लेस कर दिया गया। जी बेटे, लेट्स स्टार्ट अवर रीडिंग। फर्स्ट आंसर, जस्ट होम एंड लव, द वर्ड्स आर स्मॉल, 4 little letters unto each. जी, जस्ट होम एंड लव, द वर्ड्स आर स्मॉल, कि ये लफ्ज़ बहुत छोटे हैं। 4 little letters unto each, कि दोनों में, होम और लव में जो है हमारे पास 4 लेटर्स हैं सिर्फ, यानी इतने स्मॉल हैं कि ये इनमें सिर्फ 4 लेटर्स आ रहे हैं। एंड येट यू विल नॉट फाइंड इन ऑल, लेकिन ये
इतने डीप हैं, ठीक है, कि ये इनके बहुत ही गहरे मीनिंग है। ये आपको वर्ड छोटे लग रहे हैं लेकिन इनके मीनिंग बहुत बड़े हैं। द वाइड एंड ग्रेशियस रेंज ऑफ स्पीच, टू मोर सो टेंडरली कंप्लीट। द वाइड एंड ग्रेशियस रेंज ऑफ स्पीच, कि ये बहुत ही ज़्यादा मीनिंग्स को अपने अंदर समोए हुए हैं और इतनी नरमी से, इतनी मिठास के साथ, इतने शफीक अंदाज में, ठीक है। टू मोर सो टेंडरली कंप्लीट, और ये क्या है, ये दोनों एक दूसरे को बड़े अच्छे तरीके से, बड़े नरम गुदाज अंदाज में जो है वो कंप्लीट करते हैं, मुकम्मल करते हैं। When angels talk in heaven above, I am sure they have no words more sweet than home and love. पोएट कहता है कि जब जो एंजल्स हैं वो ऊपर जन्नत में बैठ के या आसमानों में बैठ के जब आपस में बात करते होंगे तो उनके अल्फाज में भी वो मिठास नहीं होगी जो कि इन दो लफ्ज़ों में है, जो कि होम एंड लव है। जी बेटा, this is a poem in which the poet has described the importance of two very small but deep words, home and love. Here, home symbolizes shelter, protection, or security. On the other hand, love indicates unconditional affection that one receives from one's parents or family inside the house. In first stanza, according to the poet, home and love are the small words, each consisting of 4 letters only, but they have deep meanings. One cannot easily understand the meanings or the purpose of these two words. These words are so sweet that even the angels don't have such words while talking in the heaven above. ठीक है बेटे, इसको मैंने सिंपल वर्ड्स में इसकी पैराफ्रेजिंग कर दी है ताकि आपके लिए, क्योंकि इसकी समरी भी हमारी इंक्लूड है, इसको समराइज करने में दोबारा आपके लिए प्रॉब्लम ना हो। जी बेटे, नेक्स्ट स्टांजा, जस्ट होम एंड लव, इट्स हार्ड टू गेस विच ऑफ द टू वर बेस्ट टू गेन। जी बेटा, जस्ट होम एंड लव, अब होम और लव, इट्स हार्ड टू गेस, ये गेस करना, ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। विच ऑफ द टू वर बेस्ट टू गेन, कि होम और लव में से कौन सी चीज़ हासिल करना ज़्यादा अहम है। होम विदाउट लव इज़ बिटरनेस, घर मोहब्बत के बगैर इज़ बिटरनेस, कड़वाहट है, बदमज़ा है, ठीक है, ज़िंदगी को बदमज़ा बना देता है। अगर आपके पास घर है और उसमें आपके पास अनकंडीशनल अफेक्शन नहीं है, आपके पास प्यार और मोहब्बत करने वाली फैमिली नहीं है। लव विदाउट होम इज़ ऑफन पेन, लेकिन अगर आपके पास मोहब्बत है और आपके पास रहने के लिए वो घर नहीं है, इज़ ऑफन पेन, तो वो भी आपके लिए बहुत ही दर्दनाक होगा। इट विल ऑल्सो बी अ पेनफुल रियलिटी फॉर यू। नो, ईच अलोन विल सेल्डम डू, ठीक है, दोनों नहीं, दोनों अकेले जो है ना वो नहीं रह सकते, ठीक है। somehow they travel hand in glove, hand in glove, कि ये इकट्ठे रहते हैं। if you win one you must have two, both home and love. if you win one, अगर आप एक को हासिल कर चुके हैं, you must have two, तो आपके पास दूसरी भी होनी चाहिए चीज़। अगर आपके पास होम है तो you must make an effort to get love as well, love of the family as well. और अगर आपके पास फैमिली है तो then you must strive to get home as well, both home and love. जी बेटे, in second stanza the poet talks about the existence of these two words. According to him, both home and love give their complete meaning